बिल्लियों की आंखें अंधेरे में क्यों चमकती हैं? बिल्लियों की आंखें अंधेरे में इसलिए चमकती हैं क्योंकि उनकी रेटिना के पीछे टेपिटम ल्यूसीडम नाम की एक विशेष परावर्तक परत होती है। जब रोशनी आंख में प्रवेश करती है तो ये परत उसे दर्पण की तरह वापस रेटिना पर लौटा देती है, जिससे आंख को रोशनी को दोबारा पकड़ने का मौका मिलता है। इससे बिल्लियां बहुत कम रोशनी में भी साफ देख पाती हैं, जो रात में शिकार करने में मदद करता है। बाहर की ओर परावर्तित यही रोशनी हमें आंखों की चमक के रूप में दिखाई देती है और इसका रंग टेपिटम की संरचना के अनुसार बदल सकता है। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें।